राजू श्रीवास्तव वो हस्ती थे जिन्होंने हमेशा लोगों को हंसाया है। इतना हंसाया कि इनकी बातें सुनकर सभी लोग अपना गम भूल जाया करते थे। पर सभी लोगों को हंसाने वाली आज ये शख्सियत इस दुनिया को अलविदा कह गए हैं और दे गए हैं सबकी आंखों में आंसू जो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे। जहां परिवार वाले और इनके फैंस इनके जाने के गम में डूबे हुए हैं, वहीं बॉलीवुड के कई सितारे भी इनके जाने के दुख में अपना रो रो कर बुरा हाल कर चुके हैं। उन्हें तो यकीन नहीं हो रहा है कि ये अब इस दुनिया में नहीं रहे। तो आइए एक एक कर जानते हैं उनके बारे में। नंबर एक, अजय देवगन। जब से अजय देवगन ने राजू श्रीवास्तव के निधन की खबर सुनी है, तब से ही अजय का रो रो कर बुरा हाल है। इन्हें तो यकीन नहीं हो रहा है कि सबको हंसाने वाले राजू अब इस दुनिया में नहीं रहे। नंबर दो, शहनाज गिल। शहनाज गिल राजू श्रीवास्तव की बहुत बड़ी फैन थी और अब जब इनके राजू जी इस दुनिया में नहीं रहे तो उनके जाने के गम में शहनाज गिल अपना रो रो कर बुरा हाल कर चुकी हैं और साथ ही उनके लिए खूब प्रार्थना भी कर रही हैं। नंबर तीन, शाहरुख खान। शाहरुख खान का राजू श्रीवास्तव के साथ अच्छा रिश्ता देखने को मिला है। कहा जाता है कि दोनों अच्छे दोस्त रहे हैं। अब जब इनके दोस्त इस दुनिया में नहीं रहे तो शाहरुख राजू की याद में गुमसुम हो गए हैं। अपने दोस्त का इस तरह से दुनिया से जाना इन्हें एक गहरा सदमा दे गया है। नंबर चार, सनी देओल। राजू श्रीवास्तव के निधन की खबर ने सनी देओल को भी गम के सागर में डुबो दिया है। सनी जो राजू के एक बड़े भाई की तरह हैं, अपने छोटे भाई को खोकर आज ये काफी दुखी हैं और बस उनकी मौत के बाद की अच्छी जिंदगी के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। नंबर पाँच, सलमान खान। सल्लू भाई राजू श्रीवास्तव के निधन की खबर सुनकर इतना रो रहे हैं, इनकी आंखों से आंसू ही नहीं रुक रहे हैं। इन्हें तो जैसे ही ये खबर मिली है, ये तुरंत ही राजू को देखने के लिए हॉस्पिटल चले गए हैं। नंबर छह, सोनाक्षी सिन्हा। जो सोनाक्षी सिन्हा राजू जी की बातें सुनकर हंसती थी, आज उनके निधन की खबर सुनकर ये रो पड़ी है और बस कह रही है कि दुनिया का दस्तूर देखो कि सबको हंसाने वाला आज सभी को रुला कर चला गया। तो दोस्तों, राजू जी के निधन की खबर सुनकर आपका क्या ऐसा रिएक्शन रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।